अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हाँ थोड़ा भाई अजमल शाह। तो तुम वेख रहे हैं अजमल टीवी हासिलपुर। तो जनाब भाई भैया से माशाल्लाह दो बच्चे जनाब बकरियां लैके आए माशाल्लाह जनाब। बिल्कुल मुनासिब तो जायज़ रेट है जनाब। तुम तसली ना एक एक करके चेक करे ना तो वीडियो एंड तक देखना। तो जिन्हें दोस्त हाले तो अजमल टीवी सब्सक्राइब नहीं किया साढ़े चैनल सब्सक्राइब कर दियो, नाल घंटी भी दबाओ ताकि हर इस तरह की नवी तो नवी वीडियो जनाब थोड़े तक सब तो पहले पहुँचे जनाब। माशाल्लाह ए दुए सूए पाठे पे जनाब माशाल्लाह तकरीबन दुए सूए दो बच्चे दो में जनाब मादियां ने तले। तो हमेशा जनाब अच्छी चीज़ें का मुनासिब रेट वाले जानवर लैके हमने आज भाइयों से फिर माशाल्लाह स्पेशल जानवर जनाब लैके आए जनाब। 3 बकरियां पाइयां। तो जनाब पहले नंबर से आ चेक करो जनाब बकरी का माशाल्लाह तुम फेस चेक करा देव। आ चेक करो सफेद अखा च माशाल्लाह बिल्कुल जनाब निक्के निक्के दसे बिल्कुल मुड़े थले नू। तो सफेद अखा मूँह पटे मूँह जनाब 6 दांदे। आ चेक करो हवाना चेक करो। आ जनाब हवाना ही वेखो माशाल्लाह बड़ा ही ज़बरदस्त बेहतरीन माशाल्लाह हवाना चंगा दो तो माशाल्लाह। बाकी बच्चे भी खा यार चले ले। आ जनाब दो में मादियां ने दो में जनाब फीमेल नकौड़ वाली पट्ठा जनाब लंबाई वाली सीधी कर यार एक पीछा कर ला लाला। आ वेखो जनाब बिल्कुल लंबाई वाले बच्चे छड़ दे छड़ दे। आ बाकी जनाब दूए नंबर से आया कोई एक का कलर माँ दे एक तकरीबन प्यो ते या जिमें हिसाब है वह एक लाल चीनी है एक माशाल्लाह खट्टी चीनी है। आ जनाब चेक करो। बाकी जनाब दूध भी बात चेक करा तसली ना चेक करा दे भी ठीक है ना मेरा भरा माशाल्लाह चंगे जानवर है माशाल्लाह बेहतरीन। ए जनाब ये पहले नंबर से आ गए बाकी तुम दूए त्रीए नंबर वाली चेक करा देना इन ले जाओ। तो जनाब ये दूए नंबर से आ गए जनाब ये तले भी जनाब माशाल्लाह एक बकरा तो एक बकरी मौजूद है जनाब। एक नार तो एक मादी जनाब ये 8 दिन 6 दिन बाकी जनाब 6 दांदे वही तो मुँह पाट के इंशाल्लाह तसली ना चेक करे। सो ए जनाब काली मक्खी चीनी जनाब पाटे एक बकरा एक बकरी जनाब मुँह मौजूद है तले या बाकी जनाब माशाल्लाह फेस चेक करो बेहतरीन मुँह पटे एक दो यानी 6 दांद जनाब है गारंटी नाल जनाब 6 दांद है ठीक है ना। हवाना जनाब चेक करो पर करें आ देखो जनाब बिल्कुल माशाल्लाह लंबे थड़ा च बेहतरीन माशाल्लाह हवाने जनाब पाठे बच्चे आ जनाब काला मक्खी चीना बकरा है माशाल्लाह जनाब है ठीक है ना। छोड़ दू बकरी छड़ दे तले छाड़ दी। तो बाकी जनाब इस बकरी तले हकीकत है बड़ा माशाल्लाह दूध है बड़ा सुबह ना यकीनन अस लिहाया तो तकरीबन इस टाइम 12 का टाइम है तो माशाल्लाह दूध चंगा पे यानी कि इस थले बकरी तले इस माशाल्लाह की कैपेसिटी यानी कि 3 बच्चे पालने वाली बकरी है। ये तले एक बकरा एक बकरी मौजूद है जनाब। तो मुँह जनाब 6 दांदे ये आ गए जनाब दूए नंबर से। चेक करो चेक करो मेरा भरा। बाकी जनाब आखिरी नंबर से आ पाठ चेक करो छगी पाठ है जनाब। ये तले एक बकरा जनाब बच्चे ने 2 लेकिन एक माल का रख लिया यानी मादी उन्होंने नहीं सेल की थी तो ये जनाब सेल कर रहे। पाठ माशाल्लाह बड़ी आउट क्लास है जनाब लंबाई वाली नकौड़ वाली लंबे कन्ने च माशाल्लाह जनाब। बाकी कद माशाल्लाह पाठ का बड़ा ही माशाल्लाह ज़बरदस्त बेहतरीन जेड़ा बच्चा माशाल्लाह बड़ा ही आउट क्लास जनाब माशाल्लाह बच्चा है। बाकी तो पहले मुँह चेक करा देना लंबाई चेक करो पाठ की बड़ी लंबाई वाली पाठ है। आ जनाब चेक करो माशाल्लाह बड़े कद्दा वाले पट्ठे माशाल्लाह ज़बरदस्त जानवर है माशाल्लाह। बच्चे छाड़े यार बच्चा भी खा पहले मुँह तो भी खा मुँह पट्टे ये जनाब चेक करो कि छिगा यानी 8 वाला दांद लई खड़ोती है। बाकी गारंटी होती है 6 दांद जी गल कर सो इंशाल्लाह गारंटी उसी हवाना चेक करा। आ जनाब ये हवाना ने लंबे थड़ा माशाल्लाह पहले बारे आ जनाब खट्टा मक्खी चीना जनाब बच्चा माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त माशाल्लाह बेहतरीन बच्चा माशाल्लाह क्वालिटी वाला जनाब। दूध भी चेक करा देने। तो बाकी जनाब तो ना रेट दस जो 3 पट्ट बकरी वाले सी जनाब 5 बच्चे 3 बकरियां जनाब तो 35 हज़ार जनाब रेट लग जो भाई भी खरीदना चाहता जनाब आज के रेट बड़े मुनासिब तो जायज़ ने जनाब 35 हज़ार रेट लग जासी इन्होंने बिल्कुल जनाब। कोई आते भी लमना चाहे जनाब तहसील हासिलपुर जिला बहावलपुर हैड इस्लाम जनाब साडा डेरा आते भी तुम चेक करके भी जानवर लाए जा सकते हैं। बाकी ऑनलाइन पूरे पाकिस्तान है जितने आखो इंशाल्लाह भेज देसो। तो जनाब वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना है। 35 हज़ार जनाब इन्हों का रेट है।